अर्थ पर पानी की बारिश होती है, लेकिन कभी सोचा है कि अपने सोलर सिस्टम के जो दूसरे प्लेनेट हैं उन पर किस चीज की बारिश होती होगी? तो सबसे पहले वीनस ग्रह की बात करते हैं। ये सबसे खतरनाक है क्योंकि इस ग्रह पर एसिड की बारिश होती है। मतलब जब बारिश होती है तो यहाँ पर लिटरली तेजाब बरसता है आसमान से। मार्स पर सूखी बर्फ की बारिश होती है। जुपिटर पर पिघला हुआ शीशा बरसता है, यानी कि कांच की बारिश। बात करें सैटर्न की तो ये सबसे एक्सपेंसिव है क्योंकि यहाँ पर डायमंड्स की बारिश होती है। एंड यूरेनस पर बर्फ और डायमंड ये दोनों ही बरसते हैं। नेपच्यून पर भी आसमान से हीरे ही गिरते हैं। बट इसके बारे में साइंटिस्टों ने अभी एक और फैक्ट डिस्कवर किया है कि यहाँ पर सोलर सिस्टम की सबसे तेज हवाएं चलती हैं, लगभग 2000 किलोमीटर पर आवर। और रहा अपना प्लूटो, तो यहाँ पर नाइट्रोजन और मीथेन गैस हल्के बर्फ के कणों के रूप में धीरे धीरे नीचे गिरती है।